हाय गाइस, कैसे हो? तो आज किस वाली वीडियो में हम पबजी के नए अपडेट की बात करेंगे जो कि है 0.8 का अपडेट। तो गाइस, इस अपडेट में हमें एक नया मैप मिला है जिसका नाम है सैनहॉक। एक मिनट ज़रा, नेट बहुत स्लो है। देख के आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे एक नया मैप आया है, सैनहॉक नाम का है। तो आपने जैसे अपडेट कर लिया तो आपको पहले ये आपको पहले डाउनलोड करना लगता है, जिसका कुछ तो 305 MB है। और आपकी जो स्क्रीन है, अगर आपने ये अपना पबजी खोला तो पहले स्क्रीन पे आपको बहुत सारा चेंज दिखेगा आपको। आप जब जहाँ पे रहते पहले आप जहाँ पे रहते मतलब खड़े रहते थे, वहाँ का कुछ बैकग्राउंड अलग था और अब अलग है। और यहाँ पे बहुत सा चेंज आ गया है। और जो ये सैनहॉक मैप है उसमें बहुत अच्छे 2 कार आए, गन आए एक। तो मैं आपको वो बताता हूँ। पहले तो मैं आपको बता देता हूँ वो गन कहाँ गई। ये रही, ये नई गन आई है, बहुत अच्छी। इसको 5.56 का एमओ लगता है। बे तेरे पोचे पे गायब हो गया, डेंजर है। और आपको एक जगह दिखा देता हूँ, नए कार्स भी बता देता हूँ आपको। मैं अभी फ़िलहाल तो ट्रेनिंग रूम में हूँ। आप देख सकते हैं कार, 2 नए कार्स के मॉडल आ गए हैं। एक बहुत भारी है मॉडल, चल बाजू में। ये सब कार तो पुराने हैं, पर ये 2 जो कार आए, वाह मस्त है, मस्त। आप इसमें बैठ सकते हैं, आपका पूरा स्क्वाड बैठ सकते हैं। मारी नहीं करने का, मस्त घूमने का, पिकनिक शिकनिक जाने का। और एक वो नया कार है, वो भी दिखा देता हूँ आपको। अरे ठोक गई। ये भी एक अच्छी कार है। देखिए, अरे अरे अरे, और जैसे कि मैं पहले ये गेम पीसी में खेल चुका हूँ, तो मुझे थोड़ा मालूम है इसके बारे में। यहाँ पे अगर आप सैनहॉक में खेलेंगे तो आपको लूट कहाँ मिलेगी अच्छी, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। आप जैसे ये खेलना चालू कर देते तो वैसे ही आपको, तो पहले हम जो एरेंजल और माइमार में खेलने के, तो उसमें हमें सिर्फ इधर उधर भागते थे, कूदते थे, एक दूसरे को मारते थे। पर अभी सैनहॉक का जो अपडेट आया है, इसमें ना हमको 10 सेव दिया जाते, जिससे कि हम अपना ग्रेनेड थ्रो है उसका प्रैक्टिस करते हैं। ये सेव को हम खा नहीं सकते, वैसा भूख तो लगा है मेरे को, खा नहीं सकता मैं। मार सकते हैं एक दूसरे को। और पहले आपको ये दिख जाता है। और यहाँ पे जो अच्छा लूट मिलता है वो है यहाँ रूइंस में, और एक है पैराडाइज रिसोर्ट, एक बूट कैंप। तो आज हम रूइंस में उतरेंगे। यहाँ पे अच्छा लूट मिलता है, और यहाँ पे बहुत सारे बंदे लोग भी उतरते हैं।
गेम लैग हो रहा है थोड़ा। यहाँ पे बंदे लोग तो उतरे रहेंगे, 100% बोल सकता हूँ मैं। कहाँ यार, किधर गए सब? अरे ये बंदा मरता है कि नहीं? ये आया, ये गया। गाइस सॉरी, ये वीडियो को ज़रा टाइम लगा आने के लिए। ये नया गन है UMP9 की जगह। VSS मुझे नहीं पसंद, VSS रेड डॉट। एक भी बंदा नहीं इधर। तेरे एक्स्ट्रा स्कोप मिल गया है। बुलेट ले लेते हैं हम। पेन, तवा। तो गाइस आपको अगर ये अच्छा लगा है वीडियो तो प्लीज़ लाइक कर देना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना ना भूलना। चलो फिर बाय।